यू गेटिंग अ कॉम्प्लीमेंट फ्रॉम मिस्टर अमिताभ बच्चन जी? अमित जी ने शेयर किया. यार थोड़ा बहुत ना मेरे को पंजाबी स्वैग सिखा दो. आप उनको क्यों देखो? आपको पता है इंडिया हम के सेट की खास बात क्या है? क्या क्या है? क्या, है? क्या, है? क्या? दिन और रातें बहते ही जाए, जिंदगी थम सी गई है. जितने दूर हम उतने करीब हैं. दिल को कैसे बताए, फासले भी जरूरी है नजदीकियां बढ़ाने को. दिन और रातें बहते ही जाए रे, जिंदगी थम सी गई है. जितने दूर करीब है, दिल को कैसे बताएं. Scrolling the day away, sleepless at night, 'cause I miss you. I know we'll get through. Yeah. अभी अभी मिला था तुमसे, अभी अभी जुदा हुआ, क्यों जानूंगा जानूंगा. ओ ओ, अभी अभी तो सब सही था, अभी अभी रुका है सब, क्यों जानूंगा. पर रुकते ना ये दिन और रातें बहते ही जाए रे, जिंदगी थम सी गई है. जितने दूर हम उतने करीब है, तुमको मिल के बताएंगे. Guys, I am telling you, this boy is a talent to watch out for. What a beautiful performance. That was Siddhant Bhosle. Inki awaaz mein ek pure healing quality hai. And no wonder ki unke debut gaane ko appreciation mila from the legend himself, Mr. Amitabh Bachchan. Hi, main hu Parampara and janenge more about Siddhant's musical journey on today's episode of इंडियन हम सीजन 3 प्रेजेंटेड बाय टी सीरीज एंड रेड एफएम. हाय गाइस, मैं हूं सचेत एंड एसपी इज बैक विद येट अनदर पावर एपिसोड. सिद्धांत्स म्यूजिक हैज हिज ओन चार्म अपने हिंदी एंड इंग्लिश सॉन्ग्स दोनों से, एंड ही मेक्स श्योर दैट ही स्टैंड्स आउट अमंग हिज कंटेंपरेरीज. और आज जो हमारी सेकंड गेस्ट हैं वो भी बहुत स्पेशल हैं. अ शाय किड जो बन चुकी हैं एक म्यूजिकल सेंसेशन, Jasleen Royal. She will also be joining us today. But now, let's not wait anymore. चलिए, आज के पहले आर्टिस्ट को बुला लेते हैं, जिनके जल्द ही हर घर में बनेंगे बहुत सारे फैन. Please welcome the very talented singer and songwriter, Siddhant Bhosle. Oh, yeah, lovely excitement. Welcome. Hi, Siddhant. How are you? Good. कैसे हैं आप? मजे में. That was a very, very nice intro. I'm so humbled by that. First thing, welcome to Indie Hai Hum Season 3. And I was talking to Parampara abhi ki kuch aise singers hote hain jinki awaaz ek baar kaano mein pade na to wo bhool nahi sakte aap. And seriously, aap unme se ek Thank you so much. And you getting a compliment from Mr. Amitabh Bachchan ji, unse milna, what was your first reaction jab unhone aapka song share kiya on Twitter? मेरी नींद
उड़ गई थी लिटरली. मैं सो रहा था एंड आई वॉज वोकन अप बाय माई मॉम. अमित जी ने शेयर किया, he's tweeted it right now. And it's like so funny क्योंकि I don't know how उन्हें गाने का private link, music video का somehow reached him. Oh. The date, private link. Yeah, no one knows this. So the date of the song, एक Friday को ऐसा मस्त मैंने पूरा independent मेरा first गाना pre-plan किया था कि हाँ ये मैं 3 पोस्ट डालूंगा मेरे सोशल मीडिया पे, इंस्टाग्राम पे, ऑल ऑफ दैट. या सब रेडी एंड फ्राइडे आई एम गोना रिलीज द सॉन्ग. इट्स लाइक अ ब्लेसिंग इन डिसगाइज फॉर मी जो उन्होंने खुद ये गाना ट्वीट किया. एंड आई वाज ऑल लाइक ओह माय गॉड कहां पे है. अच्छा आई थिंक इट वाज अ ड्रीम ट्वीट. एग्जैक्टली. हमने किया, मैं सो रहा हूं, ड्रीम कर रहा हूं, क्या हो रहा है. एक्चुअली ही हिमसेल्फ इज अ वेरी गुड म्यूजिशियन सिंगर. मतलब तो वो एक वहां से आना है. आई कैन रिलेट टू दैट. एंड दैट वाज लाइक the biggest thing I could have even asked for, because as an independent artist, the first song maine jo dala Din Aur Aate, maine wo release kiya tha, jo maine khud like compose, lyrics, music production, vocals, everything. Very nice. Uska sab kiya tha. Wow. And that was the first time I actually did all these different aspects of it. It was just a blessing in disguise, because to know that acha independent music hai, non-film music hai, but it's still crossing borders. Yeah. And in terms of it being released by the legendary Mr. Bachchan, so it was like, okay, now this is gonna get a step up, so gotta go at it. Congratulations. Thank you. And I think aapke father Suresh Bhosle sir ji, wo khud itne bade singer hain ji, to kya you share some musical ideas, you share thoughts with him? Musical jo ideas rehte hain, definitely with all my songs. I know that he is one figure in my life especially. Unhone itna musically unki jo journey rahi hai experience wise and overlooking shadow ke acha, so he's my truest like critique I'd say, kyunki main jo bhi gaane banata hu, mere jitne bhi gaane main jo gaata hu scratches dubs, main hamesha I'm making it listen to my making him hear it. He's my critic and he's so particular about pronunciation. That is one thing because very nice. For everyone it in is important. Today's like thing, we're listening to so many different languages and things like that. There's not been a single song or performance jo maine unhe nahi sunaya hoga. Sudhan, jaisa bhi aap bata rahe the apne father ki stories ke bare mein, mujhe aisa lagta hai ki music or singing is something that we inherit from our parents. But use tarashna, uski mehnat ek artist ki khud ki hoti hai. Aapki kya mehnat gayi is pure process mein? I was lucky to be born in such a musically diverse family, क्योंकि जो मेरा पहला training you can say classical harmonium के साथ बैठ के, ये मेरी grandmother सुमन भोसले जी ने दिया and she was a very renowned classical singer. तो musical family में होगा है कि harmonium जी बचपन से. तो मेरे लिए जो पहला training as you can call it harmonium के साथ, सारे वो सब मेरी grandmother के साथ हुआ. क्या बात. On the other side, जो musical side, musical influence रहा है, that has come from my mom, क्योंकि she was the one to introduce me to western गाने जितने भी है, Beatles, Michael Jackson, ABBA, और उन्होंने expected नहीं होगा कि mom का influence रहेगा जी, और उन्होंने Trinity piano के सब exams दिए है, so she's from that school. तो before I could even realize, घर पे एक तरफ पूरा हे हे हो हो वो चल रहा था और दूसरी तरफ फरलीज और ये सब बज रहा था. तो मेरा फर्स्ट गिटार ट्रेनिंग मेरे नाना जी उन्होंने दिया. तो उनका दे हैव अ वेरी फेमस ऑर्केस्ट्रा पूना में, मेलेडी मेकर्स. किशोरदा के साथ ये मेलेडी मेकर्स ऑर्केस्ट्रा ने काफ़ी सालों के साथ लाइव परफॉर्म किया, एज वेल एज जो पहले फिल्म फेयर अवार्ड्स होते थे तो उसमें भी जब लाइव बैंड परफॉर्मेंस होता, दे यूज टू कॉल दिस ऑर्केस्ट्रा मेलेडी मेकर्स. तो वो बैंड के लीड गिटारिस्ट एंड फाउंडर मेरे नाना अशोक कुमार सराफ. तो आई रिमेम्बर जब मैं स्कूल में था तभी घर पे आके, मुंबई के फ्लड्स हुए थे तभी एंड स्कूल बंद थी, एवरीथिंग वाज शट एंड ही वाज हियर डाउन फ्रॉम पूना, दैट्स व्हाई ही सेज. तो तभी आई लर्न्ड ओके दिस इज हाउ यू होल्ड द गिटार, उससे कैसे पकड़ते हैं. ओवरऑल डेवलपमेंट. एग्जैक्टली. इफ आई एम नॉट रॉन्ग, आपने अपना फर्स्ट इंटरनेशनल
जो लाइव सिंगिंग की थी वो 5 साल की उम्र में की थी। Yes, that's I want to know about that event. 5 साल. मुझे सिर्फ फोटोज और वीडियोस से ही याद है और कुछ नहीं। ये लो स्टेज पे माइक। तो ओगाडो, ये मेरे पापा के साथ ही एक शो था इन फिजी आइलैंड्स। सो आई सैंग देयर मेरी सिस्टर के साथ। वी सैंग मुसु मुसु हासी देवमला। यू वर लाइक सो यंग, तो मुझे भी लाइक आई डोंट रिमेम्बर मच ऑनेस्टली, बट फोटो है। एंड मैं खुद को भी बोलता हूँ हाँ हाँ मैंने ये स्टेज पे जब मैं 5 साल का था, आई वाज ऑन स्टेज और मैं गा रहा था। एंड वी आर आल्सो लकी टू गेट टू नो अबाउट कि आपकी ऐसी ऐसी स्टोरीज हैं। अच्छा, ओवर द इयर्स योर फादर सुदेश भोसले सर हैज बीन लेंडिंग हिज वॉइस फॉर अमिताभ बच्चन सर, तो क्या आपके दिमाग में भी कोई ऐसा एक्टर है जिसके साथ आपकी वॉइस रिकॉग्नाइज की जाए? वन ऑफ माय फेवरेट एक्टर्स हु आई वुड लव टू सिंग फॉर जो है ऑला हार्टथ्रॉब्स, रणबीर कपूर। आई थिंक ही इज वन। उनकी आवाज इट्स लाइक बिग बी एंड सुदेश भोसले। ऑल सॉन्ग्स हैव बीन जस्ट वन। और कोई रडार में है जिनके साथ आपको कोलैबोरेट करना है? फ्रॉम आवर सीन आई वुड लव टू वर्क विद निकिता गांधी। मैसेज पहुंचा दिया जाएगा उन तक। और आरियाना ग्रांडे वुड बी द इवेंचुअल लाइक कोलैब। मतलब सब कुछ सोच के रखा है, है ना? सिद्धांत, आपने जितनी क्लैरिटी से सारे क्वेश्चंस का जवाब दिया है, वेरी कमेंडेबल। ओके, थैंक यू। सीरियसली आई एम गेटिंग लाइक अ वाइब क्योंकि थोड़ा मुड़ने वाला है अभी। हां, अभी मुड़ेगा। मुड़ने वाला है और हम देखते हैं कि अब आप हमें कितना इंप्रेस करते हो विद योर रैपिड आंसर्स। ओके, यू हैव टू बी रियली क्विक। हां, ये होना है इतना जल्दी कि जितना जल्दी आप भाग के जैसे ट्रेन छूट रही है ना उतना पकड़ना पड़ेगा आपको। शूट इट, शूट इट, शूट इट। इफ अ फैन आस्क यू आउट फॉर अ डेट, वुड यू गो? या श्योर, इफ देयर इज यम्मी फूड इन्वॉल्वड एंड आई कैन मेक द डे। तो सीरियसली फूड इन्वॉल्वड? कि जो अगर बाय चांस हम पसंद आ गई तो ओके तो भी चलेगा? नहीं शायद नहीं चलेगा। अच्छा, वन पर्सन जिसके लिए सिद्धांत कैन सिंग पर्सनली? एक इकलौता लव, माय पेट डॉग ब्राउनी। अच्छा, आपके डैड से मिला एक एडवाइस जो आप हमेशा लाइफ टाइम याद रखोगे? नई नई चीजें ट्राई करो और जो भी अपॉर्चुनिटीज आते हैं उन्हें हाँ बोलो। क्या बात। ओके, मूविंग ऑन टू नेक्स्ट वन। एक इंडियन म्यूजिशियन जिसका आपने इंस्टाग्राम स्टॉक किया है? आई एम नॉट गोना लाई, पर यहाँ पे स्टूडियो पे आने के वक्त मैंने सचेत परंपरा का इंस्टाग्राम खोल के स्पेशली वो रिक्शा वाला फोटो एंड ऑल दोस थिंग्स। चलो, वन हिंदी सॉन्ग यू थिंक यू वुड हैव संग बेटर? जल्दी जल्दी। नॉट बेटर, आई से मेरा खुद का वर्जन होता तो आई लव टू सिंग गहराइयां। गहराइयां, टाइटल ट्रैक। या आपका कोई यूजलेस टैलेंट? आई कैन मूव माय फोरहेड। या ओ, आई कैन डू द सेम। आपने ये एनिमेटेड सीरीज के लिए वॉइस ओवर किया हुआ है, वो आवाज सुनाओ। मेरा जो पहला गाना था बाल गणेश, एक एनिमेटेड मूवी आई थी। अच्छी कहानी है पर कुछ तो गड़बड़ घोटाला है ना। But this is my version of my own voice. तो अच्छा, वो पहले किया हो? मैं पहले की आवाज में मेरी खुद की आवाज में ही गाया था वो स्कूल वाली। कमाल है यार। इस समय आपकी प्लेलिस्ट में टॉप फेवरेट आर्टिस्ट? जेरेमी ज़कर, BTS और जस्टिन रॉयल। Interesting. I think he knows who's coming in the episode. Okay, tell us one thing that people don't know about you. I love making burgers and sandwiches. अब खिला रहे हो। तो जब भी आना है, I'll have it on the house. Nice. So everything. सब इधर ही कर दो। मेरे को तो वैसे भी कुछ नहीं आता है। तुम सिखा देना यार। यहाँ से कुछ तो सीख कर जाऊँगा। आपको प्यार करना आता है जनाब। अरे। Very well played. मतलब मैंने जितना सोचा था उसका अलग ही लेवल आप निकले हो। सिद्धांत, आई एम वेरी एक्साइटेड टू टेल यू कि जैसा आपका और आपके गिटार का एक बड़ा प्यारा रिश्ता है, उसी तरह एक और आर्टिस्ट है एंड शी टू क्रिएट्स अ मैजिक विद हर स्ट्रिंग्स, जिनकी अभी आपने बात की है। Yes. इनकी आवाज में हर गाना हैज दैट सूदिंग इफेक्ट ऑन यू। सुकून, सुकून। आई एम सुपर थ्रिल्ड कि वो आज यहाँ है। गाइस एवरीवन, टाइम टू मेक यू मीट हर। प्लीज वेलकम द मल्टी टैलेंटेड जस्टिन रॉयल। Very impressive. Welcome. Hi. Good. ये यारी पहले की लग रही है। Oh
are you guys? How are you basically? Good, good. You guys know each other? We've met a couple of times. One of his songs, Din aur Raati. So I messaged him, right? Very nice. She was just so sweet. We were like, okay, we'll meet, we'll jam on something, and that's how we like just in the studio was. Yeah. I'm sure ab dobara idhar hai, so you will not be able to miss this opportunity. Ask this powerhouse Jasleen girl. She's sitting right here. Ask her whatever you want to. Whatever. Okay. Aisa kuch soch ke hai kya? Nahi. Sochta hu abhi. Before you keep thinking. Jasleen, first thing first, Punjab is churning out non-stop musical talent. And what superstar you have become. यार थोड़ा बहुत ना मेरे को पंजाबी स्वैग सिखा दो क्योंकि असली तो पंजाबी बोल ही नहीं पाते अच्छा अच्छी बोल रहे हो चंगी बोल रहे हो बट ऐसा कैसे वो स्वैग कुछ क्या आता है यार पंजाबी स्वैग जैसे मतलब लाइक व्हाट कुछ सिखा दो जो थिंक कि पंजाबी स्वैग अगर आ गया तो मतलब आई वुड से तुसी पंजाबी गाने तो बड़े सोने बनांदे हो पर बोल के दिखाओ तुसी पंजाबी मैम सेइंग दैट यू मेक सच गुड सॉन्ग इन पंजाबी लाती तो है I know. You heard that Maya Menu is doing really good. And the other one also from Kabir Singh. Yeah, वो तो हो जाता है. तुसी पंजाबी गाने इतना बड़े सोने बनाते. बड़े beautiful. बड़े सोने बनाते. समझ में आता है लेकिन लड़खड़ाता है ना थोड़ा बहुत. Try तो करो ले. गाते हो तो नहीं. गाने तो नहीं आता. फिर sorted हुआ. तो चलेगा ना कुछ सोचा अभी तक क्या पूछना है आई थिंक मुझे पूछना है कंपोजिंग सिंगिंग गिटार एंड राइटिंग कुछ छोड़ देना यार और वही मैं एक लिस्ट सोच रहा हूँ और क्या प्रोडक्शन परफॉर्मेंस ज़्यादा वक्त मिल गया पर ये सब चीजें आप कैसे बैलेंस कर लेती हो एंड इफ यू हैव टू सिलेक्ट वन और प्रायोरिटाइज इट मेरे को हमेशा से कंपोजर बनना था तो दैट इज ऑन माय priority okay. like number one singing just by chance ho jati hai and guitar is just helps you compose I would not rate myself as a very good guitarist awesome nice to composing is on number one hu main ha acha aapko pata hai india hum ke set ki khaas baat kya hai puchho kya hai mere ek ishare par na गिटार आ जाए ओह मैजिक तो हमारे सामने अकूस्टिक जैम्स हैं लेट्स हैव अ अकूस्टिक जैम टुगेदर क्योंकि सबको यहाँ पर सुनना तो है और सबको सुनना है और हमको भी सुनना है भैया गिटार लाया जाए लेट्स गेट द गिटार दिन शगुना दा चढ़या आओ सखियों ने वेड़ा सजया हाँ मेरा सजना मिलिया सजना मिलने वदाईया नी सजन डोले लेके आना नी मेरा सजना सजना मिले आ सजना मिले आ Siddhant, thank you so much for jamming with us and thank you so much for spreading your charm in the entire set of Indie Hum. Thank you. It's been a pleasure, guys, but you guys are just
killing it, and Jasleen, like always, just honest, honest music. Thank you, thank always. You. I love your songs and looking forward to the next one. Definitely. Keep making the brilliant songs that you are doing. Thank you so and much. And we are here to cheer for you. Yes, thank you. See you soon, yeah. जसलीन हम थोड़ा सा ना माहौल सेट करेंगे एंड एक छोटा सा टेस्ट जस्ट टू सी हाउ स्मूथ यू आर स्मूथ एंड उसमें क्या है इट्स अ टंग ट्विस्टर जो आपको आपसे बुलवाएंगे हम लोग ठीक है देखिए आई एम रियली बैड एट इट बहुत खराब है मेरा बहुत खराब है बट परंपरा इसमें आई थिंक मास्टर्स कर चुकी है एंड पीएचडी की डिग्री इसने अप्लाई कर दिया है सो हियर इज योर टंग ट्विस्टर थोड़ा सिंपल कर दिया है फूल लेके फूल आया फूल फूल लेकर आया फूल लेके नहीं पहले वो है फूल लेके फूल आया फूल फूल लेकर आया फूल लेके फूल आया फूल फूल लेके आया ओके फूल लेके फूल आया फूल फूल लेके आया एक्शन में कर रही है ये एक्शन से कर रही है एक मुझे एक काम करो मैं चैलेंज हाथ ऐसे रखना नहीं सेकंड नो नो एक और हाथ को नहीं यूज करना नहीं ये गलत है वरना कर लोगे ना ठीक है लास्ट है थर्ड तीसरी बार ही होगा चलो ठीक है अपने रूल से अब फुला दिए क्या अच्छा फूल फूल लेके फूल आया फूल फूल लेकर आया फूल लेके फूल आया फूल फूल लेके आया पांच बारी अभी तो हो गया तीन बार अच्छा दो और अच्छा दो और फूल लेके फूल आया फूल फूल लेके आया चलो सही है तो मुझे लगता है कि मेरे टंग ट्विस्टर फेवरेट है बट व्हाट इज द मोस्ट फेवरेट इज जसलीन वॉइस एंड हर ब्यूटिफुल स्किल्स ऑफ सिंगिंग एंड कंपोजिंग क्योंकि क्या होता है कि जब भी हम किसी शादी में जाते हैं तो जो भी गाने बज रहे होते हैं जिसमें ब्राइड एंट्री करती है ब्राइड की एंट्री से पहले आपकी आवाज की एंट्री हो जाती है आई एम ग्रेटफुल कि ऐसा होता है कितना ब्लेसिंग्स आता है ना कितना अच्छा वो माहौल है मतलब वेडिंग एंथम है वो सीरियसली वेडिंग एंथम सच अ बिग कॉम्प्लीमेंट जो कि इतने स्पेशल डे पे लोग आपका सॉन्ग प्ले करके ब्राइड एंट्री करती है वैसे यू आर सो टैलेंटेड और आई थिंक सारे इंस्ट्रूमेंट्स जो सीखे हैं आपने खुद से सीखे लीड गिटार्स लीड कीबोर्ड्स tambourines and I think mouth organ ye itne sare instruments you have become one woman band to iske bare mein aapko kya kehna hai like I said I'm not a master of every instrument or something like that but it's just that I'm a very curious person so when I started playing the guitar so maine ek video dekha tha I think MTV mein kuch to tha and I don't remember the song I just remember the visual it was a black and white video jahan par एक सम म्यूजिशियन वॉज प्लेइंग द गिटार एंड अ माउथ ऑर्गन एंड आई एम फ्रॉम लुधियाना तो तब तो लुधियाना में ऐसी कुछ म्यूजिक शॉप्स भी नहीं थी एंड गूगल कुछ नहीं होता था सो देन मैंने किसी तरह भार्गवा म्यूजिक स्टोर का नंबर पता करा आई कॉल्ड देम कि मुझे ये चाहिए सो आई सेड प्लीज आप मुझे कुरियर करवा दो देना आप कॉलेज में थी जब आपने ये स्कूल में क्या आप इंडस्ट्री में म्यूजिक इंडस्ट्री में किसे अपना कॉम्पिटिशन कंसिडर करते हो ऐसा नहीं कि मतलब मैं ही बेस्ट हूँ ऐसा नहीं है बट कॉम्पिटिशन नहीं यार इट्स ऑलवेज लाइक गुड टू लिसन टू अ ग्रेट सॉन्ग एंड आपको भी अपने गाने पे काम करके पक जाते हो देन यू आल्सो वांट टू लिसन टू गुड सॉन्ग्स तो आप कैसे मेक श्योर करते हो कि आप स्टैंड आउट करो बाकी म्यूजिक मतलब मुझे लगता है सोचना चाहिए अब जब सोच के करते हो तो फिर तो उसमें सोल ही नहीं आएगी अच्छा इससे हटके क्या फर्स्ट पे चेक देखो बहुत स्पेशल होता है चेक जो मिलता है तो क्या You remember कि वो कितने का था पहला चेक? I actually started teaching music when I was in school. तो मेरे को 500 रुपए मिलते थे एक क्लास के. Okay, आपके इतने सारे फैंस हैं एंड आई थिंक बहुत सारे लोगों को ना आपके सॉन्ग्स ऐसे लगते हैं कि कोई लो फेस से अगर बाहर आना है तो दे कैन लिसन टू जसलीन सॉन्ग अच्छा एंड क्या आपको लगता है ऐसी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी बन जाती है अपने फैंस की तरफ कि यार अब मुझे नेक्स्ट क्या देना है नहीं ऐसा बिल्कुल नहीं है क्योंकि लाइक आई सेड मैं अभी भी वही करती हूँ जो मैं पहले करती थी मैं वही रिलीज करने की कोशिश करती हूँ बनाने की कोशिश करती हूँ जो मेरे को सबसे पहले अच्छा लगे हम लोगों ने बहुत बहुत देर आपको आपके गिटार से दूर रखा और आपके सिंगिंग से दूर रखा क्यों ना एक छोटा सा लाइव परफॉर्मेंस हो जाए जो हम लोग भी सुनना चाहते हैं एक बार जस्टली ना पीछे रही हो मेरा रही हो यार बस मेरा रही हो आगे रही हो ना पीछे रही हो मेरा रही हो यार बस मेरा रही हो संग रही हो
समझे ना दुनिया तू तो मुझको समझियो दिल ना समझ है दिल को कुछ भी ना कहियो क्या बात ब्यूटीफुल है ऐसे गाने ना सीधे इधर बुजुम दिल पे जाके लगते हैं सुकून है यार क्या बात क्यों ना थोड़ा सा मोड़ लिया जाए इसलिए वी आर नॉट लेटिंग यू गो सो इजीली इसलिए हमने अब थोड़ा वाइब चेंज करते हैं और आपकी वाइब के हिसाब से हमने बड़ा एक स्पेशल गेम बनाया है ठीक है जिसका नाम है हुज दैट हुज दैट ठीक है एक फुल ऑन पंजाबी गेम है जिसमें क्या होगा कि हम आपको कुछ पंजाबी वर्ड्स देंगे जिसमें आपको बताना है कि वो पंजाबी वर्ड्स किस इंडियन म्यूजिशियन सेलिब्रिटी या आपके को आर्टिस्ट पर परफेक्टली सूट करता है आपको शीट्स दिए जाएंगे पहले क्या करना है आपको शीट देखना है वो वर्ड देखना है क्या है उसका मीनिंग बताना है और उसके बाद किसके लिए आप वो वर्ड डेडिकेट करना चाहते हो वो बताना प्लीज शीट लाया जाए फर्स्ट वन इज बीबा मुंडा बड़ा ही अच्छा लड़का शरीफ लड़का कौन है ये आई थिंक दिलजीत दोसांझ ओके सो दिलजीत दोसांझ ओके नेक्स्ट ओके गवाची गां इज मतलब लॉस्ट कोई गवाची इज लाइक लॉस्ट एंड गां मींस काओ लॉस्ट काओ लॉस्ट मतलब बंदा मतलब खोया हुआ से मेरे को याद आता है आई थिंक प्रतीक कुहार क्योंकि खो गए हम कहां ओके वेरी नाइस दिस इज गोइंग नेक्स्ट कमला या कमली कमला या कमली कोई भी कमली मतलब जल्ली हां पागल अभी मैंने इनके साथ सॉन्ग किया था राधिका मैदान उसमें एक लाइन भी है पागल तेरा प्यार में कमली हो गईया क्या बात कैंट कैंट इसका मतलब हां कैंट मतलब काफी मतलब इसका मतलब अपना रोब होता है स्टाइल चौड़ लाइक चौड़ ओके आई वुड से बादशाह नाइस गबरू ओए होए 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 पता नहीं मेरे क्यों आ रहा है गबरू और भी मतलब अनइनहिबिटेड किसी से डर नहीं लगता ओके ओके कौन है गबरू जवान आपके साथ पता नहीं क्यों मेरे को यही आ रहा है दिमाग में सिद्धू मूसेवाला वेरी क्लियर शी इज है ना ऑल द नेम सुपर्ब बिकॉज़ ऑफ हिज सॉन्ग्स बिकॉज़ ऑफ हिज सॉन्ग्स आई लाइक पर्सनालिटी एंड एवरीथिंग नेक्स्ट वन इज पुखड़ मतलब भूखा पुखड़ भूखा कौन भूखा लगता है आसपास कहीं ना कहीं थासने लगता है मतलब खाने लगता है आप उनको क्यों देखते हो वेरी क्विक ले लेते हैं किसके लिए फिर मेरे लिए परंपरा के लिए था ना भुक्कड़ आपने बोला मैंने नहीं बोला चलो दे देना चाहिए ऐसे इसको वेला कौन होता है जो मतलब कुछ नहीं मतलब कुछ वेला नहीं। तो मतलब हां वेला ऐसे वेले बैठे हुए हो खाली नहीं यार बड़ा डिसरिस्पेक्टफुल है मैंने बोल दिया चलो छोड़ दे ओके व्यान जोगा मतलब शादी लायक हाँ क्या बोलते उसको मैं अपनी मोस्ट प्रॉमिसिंग बैचलर ऐसा कुछ व्यान योगा जोगा व्यान जोगा जसलीन है मेरे साथ जसलीन ना मैं बहुत अच्छा है डोंट गिव माय पेरेंट्स आइडियाज अंटी अंकल हमसे बात कीजिए चलो ये तो आपने आंसर कर दिया ये मुझे भी नहीं पता क्या होता है सिरा मींस टॉप क्लास राइट तो आई वुड से अभिप्रा वेरी नाइस पसूड़ीबाज मेरे को पसूड़ी से सिर्फ अली सेठी याद आ रहे हैं अगर उनका नाम ले सॉन्ग आया इसलिए क्या जोड़ा है नहीं वेल वेल प्लेड पंजाबी सिलेबस भी आपने पूरा कर ही दिया हमारा आज आके वही बचा हुआ था हां यार कुछ सीखने को मिले ना बट बिफोर वी एंड दिस अप एक हमारे पास एक आपका आपके लिए आपके फैंस के लिए कुछ टोकन ऑफ लव रिस्पेक्ट के लिए एक गिव अवे है जिस पे आपको साइन अपना करना पड़ेगा तो जो हमारी रिस्पांसिबिलिटी होगी कि वो आपके फैंस तक हम लोग पहुंचाएं सो सिंपल गिव अवे प्लीज लाया जाए थैंक यू सो मच वी हैड अ ग्रेट टाइम विद यू एंड वी होप मिलते रहेंगे आपसे पक्का से डेफिनेटली थैंक यू सो मच सी यू सून होप यू गाइस एंजॉयड आज का एपिसोड विद आवर टॉप शॉट आर्टिस्ट्स ऑन इंडिया हम सीजन 3 प्रेजेंटेड बाय टी सीरीज एंड रेड एफएम हम भले ही होस्ट सीट्स पे होते हैं बट हमें भी बड़ी क्रेविंग होती है सॉन्ग परफॉर्म करने की और इसीलिए आई एम एक्साइटेड
क्योंकि आज भी एक नए मैशअप की रिक्वेस्ट किसी ने हमें भेज दी है। सचित बता दो। बतावत है। आज की रिक्वेस्ट बड़ी स्पेशल है बिकॉज मेरे होम टाउन लखनऊ से आई है फ्रॉम विशाल। थैंक यू ब्रो फॉर सेंडिंग अस योर सॉन्ग रिक्वेस्ट। आप भी सॉन्ग रिक्वेस्ट सेंड कर सकते हैं। बहुत सिंपल है, यूज हैशटैग आस्क सचेत परंपरा एंड सोशल मीडिया पे टैग करो रेड एफएम इंडिया, पी सीरीज को, सचेत को, परंपरा को। एंड नाउ वी कैन नॉट वेट टू परफॉर्म टुडेस ट्रैक। दिस वन इज फॉर यू विशाल, लव यू, बाय बाय, मिलते हैं अगले हफ्ते। Let it be your side. Let know your mind. Would you give me a little love tonight? Oh, let it be your side. Let know your mind. Would you give me a little love tonight? इशारे तेरे कंगड़े दे, तरीक दिल मंगड़े दे, मेरा भी दिल चोरी किता, फैन तेरा बन गया। सही है तेरी हर गल झूठियां, तेरे हाथ विच किस दियां बूटियां, हर कुड़ी नाल वे तू गल करदा, चा चा मैं ता तेरे नाल रूठियां रूठियां। वो लग दिला हार दियां, जिस हिसाब नास दियां, वो लग दी पंजाब दियां, जिस हिसाब न तक दिया। कुड़ी दा पता करो केड़ पिंड दिया, केड़ शहर दिया, ओ लख दिल हो।